अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब लोग। आज आपके लिए एक ऐसी क्लिनिकल टिप लेके आई हूँ, ऐसा क्लिनिकल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूँगी हर किस्म की खांसी के लिए, चाहे वो बलगमी है, खुश्क है, या गले में केरा गिरता है, या गला ख़राब रहता है, या टॉन्सिल्स बार बार होने की वजह से आपको खांसी आती है। तो आपने सिर्फ एक काम करना है, आपने होम्योपैथिक स्टोर पे जाना है और 3 दवाइयाँ लेके आनी है। हिपर सल्फ 200, एकोनाइट 200 और स्पॉन्जिया 200। तीनों के 2-2 कतरे 1 घूंट पानी में सुबह शाम पिएं। पहले 3 दिन सुबह शाम पिएं, फिर 3 दिन एक टाइम पिएं। और मुझे दुआओं में याद रखिएगा, खांसी हो जाएगी गायब। और मेरा मकसद सिर्फ होम्योपैथिक को प्रमोट करना और होम्योपैथिक को आसान बनाना। जज़ाकल्लाह खैर।